अस्सलाम वालेकुम। तो आज मुझे इतने सारे पार्सल रिसीव हुए हैं, ये कोक स्टूडियो की तरफ से मुझे आए हैं। तो मैं वन बाय वन इनबॉक्स करके मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये जो है, सबसे पहले ये मुझे टम्बलर रिसीव हुआ है, कोकोला ग्लास। इसका जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। इसको मैं ओपन करके आपको शो कराती हूँ कि कितना अमेजिंग ये जो है ग्लास है। इसकी पैकिंग बहुत अच्छी है। अ, आपको भी अगर कोका कोला के पार्सल रिसीव हुए हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको क्या क्या मिला है और कितने गिफ्ट्स आपको मिल चुके हैं और कितने रह गए हैं, मुझे सब कमेंट्स में बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।